हेलो स्टूडेंट्स, आपका हमारे यूट्यूब के चैनल पे स्वागत है। ट्रिपल एसपी बोर्ड की तरफ से जो अभी कुछ ही मिनट पहले जो नया नोटिस जारी हुआ है, जो हम आपको सबसे पहले अपने यूट्यूब के चैनल पे बता रहे हैं। और अगर आप ऐसी चाहते हैं आगे फ्यूचर में हम आपको सभी गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग और अदर जॉब्स के रिगार्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन जो सबसे पहले दे, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए। तो इसमें जो देखिए जो एडवर्टाइजमेंट नंबर जो मिति 2/12/2015 जो आपका ਸਮਾਜਿਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਧੀਨ ਕੇਵਲ ਅੰਗਹੀਨ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੀਆਂ ਬੈਕਲੌਗ ਦੀਆਂ ਅਸਾਮੀਆਂ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਟਾਈਪ ਟੈਸਟ ਉਪਰੰਤ ਖਾਲੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਅਸਾਮੀਆਂ ਲਈ ਟਾਈਪ ਟੈਸਟ 2 ਮਿਤੀ 5/11/2022 ਤੋਂ 6/11/2022 ਤੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਟਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਟਾਈਪ ਟੈਸਟ जो लई एडमिट कार्ड रोल नंबर जो बोर्ड की वैबसाइट जो www.punjab.gov.in तो डाउनलोड किया जा सकता है। टाइप टैसट ਲਈ बुलाए जा रहे उम्मीदवार जो वेरवा अनैक्शोर ए तो दर्शाया गया है। यह टाइप टैसट दियाँ शर्तां जो पहले टाइप टैसट वालियां ही रहनगियां। तो ये जो आया है, अगर आप यही खुद से देखना चाहते हैं, चाहे जो हमने आपको जैसे पूरा बता दिया है, अगर आप हमारे फिर भी खुद से देखना चाहते हैं, आप हमारे टेलीग्राम के चैनल RS लर्नर्स पे जाके देख सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थैंक यू।